अस्सलाम वालेकुम। बेस्ट हेल्थ एडवाइज़र यूट्यूब चैनल में खुश आमदीद। आज हम बात करेंगे मौसम के हवाले से। अगर आपको खांसी से छुटकारा नहीं मिल रहा है तो आप ये काम कर लें। आगे बढ़ने से पहले आप व्यूअर से गुजारिश है कि आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली नई वीडियो की अपडेट आप तक पहुँचती रहे। व्यूअर्स, मौसम में होने वाली मामूली तब्दीली से भी आमतौर पर नज़ला, ज़ुकाम, खांसी का सामना करना पड़ता है और बाज़ औक़ात तो दवाइयाँ इस्तेमाल करने के बावजूद भी नज़ला और खांसी पीछा नहीं छोड़ती है। ऐसे ही जब आपके एयरवेज़ में बलगम जमा हो जाती है तो आपका जिस्म उससे निजात हासिल करने की कोशिश करता है, क्योंकि जब आप धुएँ या मिट्टी में सांस लेते हैं तो आपकी एयरवेज़ में मौजूद बलगम की झिल्ली बलगम पैदा करती है। खांसी से निजात हासिल करने के लिए ज़्यादातर अफराद डॉक्टर्स के तजवीज़ की हुई दवा इस्तेमाल करते हैं, मगर अक्सर ऐसा होता है कि दवा इस्तेमाल करने के बावजूद भी खांसी से छुटकारा हासिल नहीं होता। यहाँ हम आपको चंद घरेलू टोटके बता रहे हैं जिनसे आपको खांसी से निजात हासिल करने में काफ़ी मदद मिल सकती है। वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा, वीडियो को स्किप मत कीजिएगा अगर आप इस मसले का हल चाहते हैं तो। सबसे पहले अदरक की चाय। एंटीऑक्सीडेंट अदरक में वाफर मिकदार में पाए जाने वाले हैं। अगर आपको शहद पसंद नहीं है तो आप अदरक को 1 कप गर्म पानी में मिलाकर अपनी अदरक की चाय भी बना सकते हैं। यह आपकी सांस की नाली में बलगम को तोड़ देगा और खांसी को ख़त्म करने में इंतहाई मुफीद साबित होगा। दूसरे नंबर पे आते हैं जी दारचीनी और लौंग। दारचीनी में एंटीऑक्सीडेंट के साथ साथ एंटी बैक्टीरियल और एंटी वायरल खसूसियात वाफर मिकदार में पाई जाती हैं। अगर आप अपनी अदरक की चाय को मज़ीद मौसर बनाना चाहते हैं तो इसमें थोड़ी सी दारचीनी डाल दें। इससे आपकी चाय का जायका भी बेहतरीन हो जाएगा, बल्कि आपकी खांसी की शिकायत भी दूर हो जाएगी। तीसरे नंबर पे आता है शहद। शहद एक सोज़श, एंटीऑक्सीडेंट और एंटी बैक्टीरियल एजेंट के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। शहद आपके गले के सुकून बख्शता है, आपकी चिपचिपाहट झलियों को सुकून पहुँचाता है। लोग आमतौर पर खांसी के इलाज के लिए शहद का इस्तेमाल करते हैं, इसलिए 1 कप गर्म पानी में 3 चम्मच शहद मिलाकर अगर आप उसे आहिस्ता आहिस्ता पीते हैं तो यकीनी तौर पर आपका गला बेहतर महसूस होगा और इससे आपकी खांसी भी ख़त्म हो जाएगी। इसके साथ ही जनाब अपने मेज़बान मलिक उमर अमान को इजाज़त दीजिए। हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और आने वाली वीडियो तक के लिए अल्लाह ने के बान। अस्सलाम वालेकुम।